सो हेलो एंड व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्नो आदित्य। और गाइस आज का टॉपिक आपके स्क्रीन पे है, देख लीजिए। हाउ टू ऐड फनी साउंड इफेक्ट्स इन यूट्यूब वीडियो। 100 से भी ज़्यादा साउंड इफेक्ट्स। हाँ गाइस, आप सही सुन रहे हो। गाइस आपने सर्च मारा होगा कि साउंड इफेक्ट्स कैसे ऐड करें हमारे यूट्यूब के वीडियो में। तो गाइस कोई ने भी ऐसा नहीं लिखा होगा कि 100 से भी साउंड इफेक्ट्स मिलेंगे। गाइस मैंने ये साउंड इफेक्ट्स काउंट नहीं किए, इसलिए आप ऐसा मत समझिएगा से 100 से ज़्यादा मीन्स 105 200 से भी ज़्यादा हो सकते हैं। गाइस मैं इतनी गारंटी दे सकता हूँ कि 100 से ज़्यादा होंगे, पर ऐसी इतनी गारंटी नहीं दे सकता कि सिर्फ 100 से 120 तक ही रहेंगे, उससे ज़्यादा भी जा सकते साउंड इफेक्ट्स। गाइस सो गाइस वीडियो पे बने रहिए। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको और एक बात बता दूँ, ये साउंड इफेक्ट्स हम कब यूज़ करते। गाइस अगर आप यूट्यूब पे टिकटॉक या फ़नी वीडियोस अपलोड करते हो तो पहली प्रॉब्लम यही रहती है, साउंड इफ़ेक्ट कैसे हम वीडियो में ऐड करें। सो गाइस इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं लाया हूँ। और गाइस आप ये भी पूछते हो कि इसलिए कुछ एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी कि यूट्यूब में से ही हम साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते। सो गाइस हाँ, आपको कुछ एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी। और गाइस वो एप्लीकेशन साउंड इफ़ेक्ट्स के लिए भी बेहतरीन है और वीडियो एडिटिंग के लिए भी बेहतरीन है। गाइस काइन मास्टर से भी ज़्यादा बेहतरीन है वो। तो गाइस मैं दरअसल उसका यूज़ करता हूँ, काइन मास्टर का भी करता हूँ वीडियो में, लेकिन उसका ज़्यादा यूज़ करता हूँ। गाइस साउंड इफ़ेक्ट्स भी उसमें 100 से ज़्यादा है, आप सही सुन रहे हो गाइस। और गाइस वीडियो आज की शुरू करने से पहले और आपको एक बात बता दूँ, प्लीज़ वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइस इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी। वो एप्लीकेशन मैं सर्च आइकन पे लिखने वाला हूँ गाइस। और गाइस मैं आपको बता दूँ कि वो एप्लीकेशन एंड्रॉयड और एप्पल दोनों में अवेलेबल है गाइस। सो गाइस आप टेंशन मत लीजिएगा गाइस। गाइस मैं आपको बता दूं कि ज़्यादा से ज़्यादा यूट्यूबर्स ऐसे सब एप्लीकेशन ढूंढ के लाते हैं, लेकिन वो लोग ऐसा नहीं कहते कि एंड्रॉयड और एप्पल में अवेलेबल है। इसलिए जो एप्पल मीन्स एप्पल फ़ोन यूज़ करते हैं उनको प्रॉब्लम रहती है कि एंड्रॉयड में ही अवेलेबल है। इसलिए गाइस मैं ऐसा नहीं करता, मैं दोनों चीज़ बोलता हूँ, एप्पल एंड्रॉयड दोनों में अवेलेबल है। मैं सर्च करता हूँ कि दोनों में अवेलेबल है, बाद में मिलता है तो मैं आपको इसकी जानकारी दिखाता हूँ। गाइस वो एप्लीकेशन का नाम है इनशूट। गाइस मैंने एक वीडियो रखा था इनशूट वीडियो एडिटर, देखिए गाइस मैंने मेरे यूट्यूब चैनल पे एक वीडियो रखा था कि काइन मास्टर को टक्कर देने वाली एप्लीकेशन। गाइस वही एप्लीकेशन ये है गाइस। सो गाइस इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे के रखी है गाइस। गाइस इसमें से हम साउंड इफेक्ट्स ऐड करेंगे गाइस। मैंने आपको ऐसा भी बोला था कि ये वीडियो एडिटिंग के लिए भी बेहतरीन है गाइस। तो गाइस इसको हम ओपन करते हैं। इधर से हम ओपन नहीं करेंगे गाइस क्योंकि इधर अपडेट है, इसलिए हम अपडेट क्लिक करेंगे तो उसमें टाइम चला जाएगा। इसलिए हम डायरेक्ट एप्लीकेशन को ओपन गैलरी में से करेंगे गाइस। गाइस अब हमको वीडियो वाले आइकन पे क्लिक करके न्यू पे क्लिक करना है और बाद में हमको वीडियो सिलेक्ट करना है। और गाइस आपको इसके लिए और जानकारी चाहिए इस एप्लीकेशन के बारे में तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे के रखी है, प्लीज़ वो वीडियो देख लीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा गाइस। गाइस बाद में आपको वीडियो सिलेक्ट करके, हमारा टॉपिक था कि साउंड इफेक्ट्स कैसे डालें। सो गाइस इधर आपको सेकंड आइकॉन दिख रहा है लेफ़्ट साइड डाउन में म्यूज़िक, उस पर क्लिक करना है। बाद में इधर आप इफ़ेक्ट्स देख सकते हो, इफ़ेक्ट्स। गाइस उस पर क्लिक करने से पहले मैं आपको और एक बात बता दूं, आपको जहाँ भी इफ़ेक्ट लगानी है, जैसे कि पे है देख लीजिए, यहाँ पे आपको लगानी है तो वहाँ पे ही आपको स्टॉप करके इफ़ेक्ट पे क्लिक करना है। ओके, बाद में हम इफ़ेक्ट पे जाएंगे। सो गाइस इधर आप देख सकते हो बहुत सारे इफ़ेक्ट्स है गाइस, दिखने में ऐसे कम लग रहे लेकिन आप उस पर क्लिक करोगे तो उसके अंदर बहुत सारे होंगे गाइस। देखिए गाइस मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं आपको सबकी साउंड भी सुनाऊंगा गाइस। गाइस मैंने आपको बोला था 100 से भी ज़्यादा इफेक्ट है। ये लाफ्टर का भी है गाइस, लाफ्टर क्राइंग सबका है गाइस इफेक्ट। और गाइस इधर आईट्यून्स, आपने जो आईट्यून्स में डाउनलोड करके रखी इफेक्ट्स इसमें दिखाएंगे, मैंने डाउनलोड नहीं करके। और गाइस आप फ्यूचर में जाओगे तो आप बैकग्राउंड म्यूजिक रख सकते हो। सो गाइस हम इफेक्ट के बारे में बात करते हैं। सो गाइस हम पहला इफेक्ट लाफ्टर लेते हैं क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा टिकटॉक ये मीन्स हमारा टॉपिक सर्च मारता है, इसलिए हम लाफ्टर लेंगे।
मैं आपको एक इफ़ेक्ट सुनाता हूँ, जैसे कि ये बेबी लाफ्टर 2, बाद में बेबी लाफ्टर 3। तो गाइस मैंने आपको लाफ्टर के साउंड सुना दिए। बाद में गाइस मैं आपको पॉपुलर के साउंड सुनाता हूँ। गाइस बाद में आपको बोला था कि हम बीच में वेपन्स के भी साउंड रख सकते हैं, जैसे कि बूम बूम वैसे आते हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ वेपन्स के। देखिए गाइस ये गाइस, आपको जो भी अच्छा लगा वो प्लीज़ कमेंट में लिखिएगा। मुझे कैनन 2 अच्छा लगा। गाइस बाद में हम चिल्ड्रन के साउंड को सुनेंगे। लाफ्टर भी है गाइस, क्राइंग भी है। वैसे हमने बाद में चिल्ड्रन के साउंड सुन लिए, अब हम फुट स्टेप के सुनेंगे। बाद में हम इंसेक्ट के सुनेंगे। इंसेक्ट की कमी है गाइस, 4 है। तो गाइस हम गेम के भी सुन सकते हैं। ट्रांजिशन गाइस, इसमें सारे साउंड इफेक्ट्स है, 100 से भी ज़्यादा है गाइस। इसमें आपको ये एप्लीकेशन आपको बहुत फ़ायदा करा सकती है गाइस। हार्ट बीट का है, सब है गाइस।
इसमें मैं आपको यूज़ करना सिखा देता हूँ गाइस। हमने इधर हमारा पॉइंट रखा था, तो हम इसकी एबिलिटी कम बढ़ा सकते हैं, मीन्स हमारा जितनी साउंड इफेक्ट होती है उतनी बढ़ा सकते हैं। मैं आपको दूसरा दिखाता हूँ। देखिए गाइस, इसकी एबिलिटी इतनी है क्योंकि वो इधर तक एंड होता था, इसलिए हम ज़्यादा कम नहीं कर सकते। जिसकी एबिलिटी बड़ी हो उसकी हम कम कर सकते हैं गाइस। सुनिए, के स्क्रीन पे है, देख लीजिए हाउ टू। देखिए गाइस, हो गया। बाद में हमको राइट पे क्लिक करके राइट हैंड साइड, अब ऊपर गाइस इधर ऑप्शन दिखा होगा, अगर आप उस पर क्लिक करोगे और सेव पे क्लिक करेंगे तो आपका वीडियो सेव हो जाएगा गाइस। और उसके बाद एक ऐड आएगी और वो ऐड देख के आपका वीडियो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा गाइस। और गाइस, मेरा वीडियो यहाँ ही ख़त्म होता है। अगर आपको इसकी वीडियो के लिए और जानकारी चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे के रखिए, वीडियो की देख लीजिएगा। अगर वीडियो मेरा अच्छा लगा हो तो गाइस प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।